Hello students, now here we are starting with lesson number 3. Name of the lesson is SCF and LCM. First, let us recall activity is there. The things which you have learned in standard 5. Okay, just we revise the things. The first question is, which is the smallest prime number? The smallest prime number is 1. Is it correct? No, because in 5th standard we have learned that 1 is neither prime nor composite. Okay, so the smallest prime number is 2, right? In 5th standard it is explained. The next question is, list the prime numbers from 1 to 50 and how many are they? Okay, so 1 to 50, how many prime numbers are there? Just I'll explain it on notebook. Okay, let us see now. This 1 is neither prime nor composite. A prime number bhi nahi hai, composite number bhi nahi hai. Okay, then 2 is the prime number. I am going to circle the numbers which are prime number. 3 is prime number. Ye 4 2 ke table mein aata hai, isliye ye prime nahi hai. Then 5 is the prime number. 6 9 7 is the prime number. 8 2 ke table mein aata hai, ye 3 ke table mein aata hai, ye 2 ke table mein aata hai. Okay, then directly 11, then 13, then 17, 19, right? 21 3 के टेबल में आता है, ये 2 के टेबल में आता है, ये किसी भी टेबल में नहीं, इसलिए ये प्राइम नंबर है. ओके, 24 आता है, 25 26 27 28, ये 29 किसी भी टेबल में नहीं है, इसलिए वो प्राइम नंबर है. यानी उसके कोई फैक्टर नहीं है, वो खुद और 1 छोड़कर. ओके, ये मीनिंग होता है उसका. देन 31 इज प्राइम नंबर. 32 33 34 35 36 37 देन 38 39 39 3 के टेबल में आता है, 13 3 जा 39. 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50. All these are the prime numbers. How many prime numbers are there? So we count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15. Total, how many prime numbers are there total? 15 prime numbers are there from 1 to 50. Then next point is, circle the prime numbers in the list below. Ye jo, whatever the year list is given, from this list, we have to circle the prime numbers. Okay? So, 17 prime number hai. 15 nahi hai, 4 nahi hai, 3 prime number hai. 1 to hai nahi. ये प्राइम नंबर भी नहीं है, कंपोजिट नंबर भी नहीं है. 2 प्राइम नंबर है, 12 नहीं, 23 प्राइम नंबर है, 27, 35, 41 प्राइम नंबर है, 43 प्राइम नंबर है, राइट? 58 2 के टेबल में आता है, 51 17 के टेबल में आता है, ये 2 से डिविजिबल है. ओके, देन 79, 91 इज इन 13 टेबल, 13 7 सा. ओके, एंड 97 इज द prime number. Okay, let us move to the next point, co-prime numbers. This also we have learned in 5th standard scholarship syllabus. What is the meaning of co-prime numbers? Two numbers which have only one as a common factor are said to be co-prime or relatively prime or mutually prime. Okay, unko ek hi naam hai, aise teen naam hai ek ko, co-prime or relatively prime or mutually prime, but normally which word is used? Co-prime. Okay, तो ये वर्ड ज्यादा ध्यान में रखना है, co-prime. Co-prime का मतलब क्या है कि कौन से भी दो नंबर जिनके अगर कॉमन फैक्टर्स अगर निकाले तो उसमें कॉमन फैक्टर में सिर्फ 1 आता है. ओके, सच टू नंबर्स आर कॉल्ड एज co-prime नंबर्स. एग्जाम्पल इज गिवन हियर, 10 and 21. Okay, these both these numbers are composite numbers.
ओके, ये दोनों भी प्राइम नंबर नहीं है, मतलब क्या है, दोनों भी कंपोजिट नंबर से, ओके, लेकिन वो कैसे है, दे आर को प्राइम्स, ओके, रीजन क्या है, क्योंकि अगर 10 के डिवाइजर्स अगर लिए तो 10 के डिवाइजर क्या क्या है, 1, 2, 5, 10 एंड डिवाइजर ऑफ 21, 1, 3, 7, 21, ओके, तो ये दोनों में अगर कॉमन देखा, इफ यू ट्राई टू इफ यू सी फाइंड द राइट द कॉमन फैक्टर्स, ओके, तो कौन सा कॉमन मिलता है, देखो सिर्फ वन कॉमन है, इधर थ्री नहीं है, 7 इधर नहीं है, 21 इधर नहीं है, 2 इधर नहीं है, 5 नहीं है, 10 नहीं है, ओके, सो ओनली द कॉमन फैक्टर इज 1, सो सच नंबर्स आर कॉल्ड एज कोप्राइम नंबर्स, ओके. नेक्स्ट पॉइंट इज गिवन, सम अदर कोप्राइम नंबर्स आर 3, 8, 4, 9, 21, 22, 22, 23, 23, 24, ओके. अगर ये अगर आप लोग ठीक तरह से अगर ऑब्जर्व करते हो तो देखो 21, 22, 22, 23, 23, 24, ओके, जो कॉन्सिक्यूटिव नंबर्स होते हैं, ओके, वो ज्यादातर सारे के सारे को प्राइम नंबर्स होते हैं. वेरीफाई दैट एनी टू कॉन्सिक्यूटिव नेचुरल नंबर्स आर को प्राइम्स, ओके. नेक्स्ट एक्टिविटी इज गिवन, लेट अस लर्न ट्विन प्राइम नंबर्स, ओके. अब ये ट्विन प्राइम क्या है, को प्राइम तो हमने सीखा है, ओके. कौन से भी दो नंबर ले लो, उनके फैक्टर्स फाइंड आउट करो, अगर दोनों में अगर वन कॉमन आता है तो सच नंबर्स आर कॉल्ड एज को प्राइम नंबर्स. नाउ लेट अस सी ट्विन प्राइम नंबर्स. इफ द डिफरेंस बिटवीन टू को प्राइम नंबर्स इज 2, द नंबर्स आर सेड टू बी ट्विन प्राइम नंबर्स, ओके. ऐसे को प्राइम नंबर ले लो और अगर उनमें अगर डिफरेंस 2 का डिफरेंस आता है तो देन दे आर कॉल्ड एज ट्विन प्राइम नंबर्स, ओके. यानी ये ट्विन प्राइम नंबर को प्राइम नंबर की नेक्स्ट स्टेप है, ओके, और इससे रिलेटेड है, को प्राइम से रिलेटेड है ट्विन प्राइम. एग्जाम्पल्स ये देखो 3, 5, ये दोनों को प्राइम नंबर है लेकिन उनमें डिफरेंस कितना है, 2 का, 3 + 2, 5, ये दोनों डिफरेंस 2 का है, दे आर ट्विन प्राइम नंबर्स. ये दोनों को प्राइम नंबर भी है, 2 का डिफरेंस है, इसलिए उनको क्या बोलते हैं, ट्विन प्राइम नंबर्स. ये दोनों को प्राइम नंबर्स है लेकिन उनमें डिफरेंस कितना है, 2 का डिफरेंस है, सो दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज ट्विन प्राइम नंबर्स, ओके. नाउ लेट अस मूव टू प्रैक्टिस सेट नंबर 10. क्वेश्चन नंबर 1 इज देयर, व्हिच नंबर इज आइदर अ प्राइम, सॉरी व्हिच नंबर इज नाइदर अ प्राइम नॉर अ कंपोजिट नंबर. इन द नोटबुक ओनली, व्हेन आई वाज एक्सप्लेनिंग द प्राइम नंबर्स फ्रॉम 1 टू 50, देयर ओनली आई सेड दैट 1 इज द नंबर व्हिच इज नाइदर प्राइम नॉर कंपोजिट, ओके. 1 नंबर ये ऐसा ही एक नंबर है कि जो प्राइम नंबर भी नहीं है एंड कंपोजिट नंबर भी नहीं है. देन नेक्स्ट, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग आर पेयर्स ऑफ को प्राइम्स, ओके. अब इसमें से फाइंड आउट करना है कि को प्राइम की पेयर्स कौन सी है. द फर्स्ट पेयर इज गिवन 8 and 14, ओके. सो फर्स्ट वी राइट द फैक्टर्स ऑफ 8, फैक्टर्स ऑफ 8. 8 को डिवाइड करने वाले नंबर कौन से हैं, 1, 2, 4, 8. देन फैक्टर्स ऑफ 14, 14 को डिवाइड करने वाले कौन से नंबर हैं, 1, 2, 3 नहीं है, 4 नहीं, 5 नहीं, 6 नहीं, 7 एंड डायरेक्टली 14, ओके. अब इसमें कॉमन क्या, कौन से आते हैं कॉमन में, कॉमन फैक्टर्स 1, 2, ओके. तो को प्राइम होने के लिए क्या चाहिए, सिर्फ 1 कॉमन आना चाहिए. सो 8 and 14 आर नॉट को प्राइम नंबर्स, राइट. वी गो टू सेकेंड एग्जाम्पल. सेकेंड एग्जाम्पल इज गिवन 4 and 5. क्या लगता है 4 और 5 हो सकते हैं क्या? यस, वो कॉन्सिक्यूटिव नेचुरल नंबर से, यानी एक दूसरे के बाद आते हैं. चेक करते हैं फैक्टर्स ऑफ 4. 4 को डिवाइड करने वाले 1, 2 and 4. फैक्टर्स ऑफ 5 1 and 5. कॉमन क्या क्या है,
common strip 1. So therefore 4 and 5 are co-prime numbers. Alright. Now we move to number 3. Example number 3 is 17 and 19. Okay. Factors of 17. 1 and 17. क्योंकि वो प्राइम नंबर है, उसके सिर्फ दो ही फैक्टर है. देन फैक्टर्स ऑफ 19. 1 एंड 19. कॉमन में क्या क्या था? 1. सो देयरफॉर 17 एंड 19 आर को प्राइम नंबर्स. राइट. Then we move to example number 4. Example number 4 is 27 and 15. 27 and 15. Okay. First write factors of 27. 27 ko divide karne wale 1, 3, 9, 27. Then factors of 15, 1, 3, 5, 15. Common में क्या क्या आता है? 1, 3, these two. Okay? कितने factors common में आ रहे हैं? दो आ रहे हैं. Okay? और co-prime होने के लिए एक ही चाहिए, वो भी 1. So, therefore 27 and 15 are not co-prime numbers. Right? Here our question number 2 gets over. Now let us move to question number 3. List the prime numbers from 25 to 100 and say how many they are. Now this already first which we had used till 50, this table I have continued till 100. Okay. Now let us find out which are the prime numbers from 51 to 100. Then we will write the question's answer. Because we want only till 25. Ye part nahi chahiye. Okay, 25 se chahiye. That we will count it separately. Okay, then after that 51, is it a prime number? No. 52? No. Okay. ये प्राइम नंबर नहीं है. प्राइम नंबर अगर है तो इसमें ही मिल सकते हैं. ओके. 51 प्राइम नंबर है क्या? नहीं. 61 यस. 71 यस. 81 आता है कि किसी टेबल में? इट इज देयर इन 3 टेबल और वी कैन से 27 टेबल. 91 No. Then ये तो नहीं हो सकता. ओके. ये सारे 2 से डिविजिबल. 53 इट इज अ प्राइम नंबर. 63 3 से डिविजिबल. 73 प्राइम नंबर है. 83 प्राइम नंबर है. 93 3 से डिविजिबल है. ये सारे 2 से डिविजिबल है. ये सारे 5 से डिविजिबल है. ये सारे 2 से डिविजिबल है. ओके. यानी सिंपल तरीका. देन अब इनका सोचो. 57 5 प्लस 7 12 3 से डिविजिबल है. ओके. 67 प्राइम नंबर है. 77 7 से डिविजिबल है. 87 8 प्लस 7 15 3 से डिविजिबल है. 97 इट इज अ प्राइम नंबर. ये सारे 2 से डिविजिबल है. ओके. देन ये 59 प्राइम नंबर. 69 3 से डिविजिबल है. 79 प्राइम नंबर है. 89 ये प्राइम नंबर है. ये 9 से डिविजिबल है एंड ये सारे 2 से डिविजिबल है. ओके. सो दिस इज द सिंपलेस्ट मेथड टू फाइंड आउट द प्राइम नंबर्स. ओके. अब 25 से 100 तक कितने प्राइम नंबर्स है दैट वी हैव टू काउंट. ओके. 1 2 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15 and 16. Okay? 16 prime number. Kahan se? 25 to 100. How many prime numbers are there? 16. Then let us move to question number 4. Write all the twin prime numbers from 51 to 100. Twin primes likhne. So twin prime numbers from 51 to 100. Okay? अगर ठीक तरह से अगर तुम लोगों ने अगर कैलकुलेशन किया तो आंसर मिलेगा 59, 61 ये एक पेयर मिलेगी और 71 एंड 73. ओके, ओनली दीज टू पेयर्स आर देयर. देन क्वेश्चन नंबर 5 इज राइट 5 पेयर्स ऑफ ट्विन प्राइम नंबर्स फ्रॉम 1 टू 50 में से 5 पेयर्स लिखनी है ट्विन प्राइम नंबर. So, 5 pairs of twin primes from 1 to 50. Okay? अगर calculation करो तुम लोगों ने solve करना है. मैं directly I will tell you the answer. 3, 5. ये तो already ऊपर दिया था. Then 5, 7. 11, 13. ओके, सिंपल है फाइंड आउट करना. 17, 19. 2 का डिफरेंस चाहिए. 29, 31. ओके, दीज आर द पेयर्स ऑफ ट्विन प्राइम नंबर्स फ्रॉम 1 टू 50. देन क्वेश्चन नंबर 6 इज व्हिच आर द इवन प्राइम नंबर्स. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट. अब देखो ये प्राइम नंबर्स है. ओके, ऑड नंबर इवन नंबर तो हमने पढ़ा है, थर्ड स्टैंडर्ड में भी पढ़ा है तुम लोगों ने, थर्ड स्टैंडर्ड, फोर्थ स्टैंडर्ड, फिफ्थ स्टैंडर्ड. ओके, तो ये सारे जितने भी प्राइम नंबर्स हैं इसमें इवन प्राइम नंबर का मतलब क्या है, वो इवन नंबर भी होना चाहिए एंड प्राइम नंबर भी होना चाहिए. ऐसा कौन सा नंबर है जो इवन है. इवन का मतलब क्या है, उसके यूनिट्स प्लेस पर 2, 4, 6, 8 नहीं तो 0 होना चाहिए. तो ऐसे एक ही नंबर है ये, ओनली टू. टू इज द ओनली नंबर विच इज इवन प्राइम, राइट. सो हियर योर आंसर इज ओनली वन नंबर एंड दैट इज टू.